तो हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं इनविंसिबल वन। तो दोस्तों, अगर आपको अपनी ये राइफल कैरी करने के लिए, स्टोर करने के लिए एक बड़ा कवर चाहिए, दैट टू विद सॉफ्ट फोम, तो ये कवर अपने पास अवेलेबल है। इसमें बड़ी सी बड़ी राइफल आ जाएगी। आप इसका साइज़ देख सकते हैं, बहुत सॉफ्ट इसमें फोम लगा हुआ है। आप इसकी मटेरियल की क्वालिटी देखिए, वाटरप्रूफ मटेरियल, हुक्स भी लगे हैं, प्लस ऑपोजिट साइड पे बाहर इसमें जिपर्स भी हैं सामान रखने के लिए, कैरी करने के लिए अच्छे से हैंडल्स भी दे रखे हैं। बहुत बेहतरीन कवर है। लिमिटेड पीसेज अवेलेबल हैं। बाय करने के लिए व्हाट्सएप करो या हमारी वेबसाइट पे जाओ। थैंक यू, हैव अ नाइस डे।